ये देखा है हमने कि मेल्स ज़्यादा स्नोर करते हैं, खासकर मेल्स जो 45 साल की उम्र से ज़्यादा बड़े हों वो काफ़ी बार स्नोर करते हैं। रात को हमने सोना शुरू किया, जैसे ही हम सोते हैं हमारी मसल्स रिलैक्स कर जाती हैं। मसल्स जब रिलैक्स करती हैं, नाक के पीछे जो एरिया नेज़ोफेरिंक्स है और मुंह के पीछे जो एरिया ओरोफेरिंक्स है, वहाँ मसल्स के रिलैक्स होने की वजह से सांस लेने की जगह कम होती जाती है। तो हम सांस लेने के टाइम आवाज़ करते हैं क्योंकि आसपास के सॉफ्ट टिश्यू और मसल्स और जैसे सॉफ्ट पैलेट है वो वाइब्रेट करते हैं। नाक से लेके नेज़ोफेरिंक्स, ओरोफेरिंक्स, कहीं भी अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन या ब्लॉकेज है तो हम स्नोर करेंगे। स्नोरिंग अपने आप में तो कोई एक मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्नोरिंग बढ़ती है एक मेडिकल प्रॉब्लम में जिसको हम स्लीप एपनिया कहते हैं। स्नोरिंग केवल एक आवाज़ है जो हम सोने के टाइम लेते हैं। स्लीप एपनिया एक मेडिकल कंडीशन है जिसमें हम स्नोर करते करते बीच में रुक जाते हैं और सांस नहीं लेते, उसको हम एपनिया कहते हैं। स्लीप एपनिया खतरनाक कंडीशन है क्योंकि सांस हम नहीं लेते और धीरे धीरे करके हमारी ऑक्सीजन लेवल गिरती है और कार्बन डाइऑक्साइड लेवल राइज करती है। स्लीप एपनिया का क्या साइकिल होता है? हम लेटे रात को सोने के लिए, धीरे धीरे करके हमारी स्नोरिंग शुरू होती है। स्नोरिंग जब ज़्यादा बढ़ जाती है तो एक हद ऐसा आता है कि वो नेगेटिव प्रेशर बेरनौली इफेक्ट की वजह से इतना होता है कि सांस लेने का रास्ता पूरी तरह से बंद हो जाता है, शरीर में ऑक्सीजन जानी बंद हो जाती है। हमारा रेस्पिरेटरी ड्राइव ऑक्सीजन की कमी से नहीं लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड लेवल बढ़ने से होता है। क्योंकि हम सांस नहीं ले रहे, हमारा कार्बन डाइऑक्साइड लेवल बढ़ जाता है जिसको हम हाइपरकैप्निया कहते हैं। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड लेवल बढ़ता है, जो सेंसर्स हैं वो ब्रेन को बताते हैं कि CO2 लेवल बढ़ गए हैं। CO2 लेवल बढ़ना मतलब थ्रेट टू एग्जिस्टेंस। ब्रेन उठ के सोचता है क्या हुआ, ये मेरा CO2 लेवल क्यों बढ़ गया, क्या हो रहा है शरीर में, क्योंकि ये खतरे की घंटी है। खतरे की घंटी जैसी ब्रेन सेंस करता है वो शरीर को जगा देता है। जैसे ही शरीर जगता है मसल टोन आपकी इम्प्रूव होती है, सांस का रास्ता खुल जाता है और आप एक लंबी सांस लेते हो। आपके शरीर में ऑक्सीजन पहुंचती है और कार्बन डाइऑक्साइड वॉश आउट हो जाती है। ये है आपका स्लीप एपनिया। स्लीप एपनिया को अगर हम इग्नोर करें और ज़्यादा टाइम तक ट्रीट ना करें तो इसके लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशन है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है डे टाइम सोमनोलेंस। रात को हमें पूरी तरह से नींद चाहिए होती है जिसके दो हिस्से होते हैं, REM और नॉन REM। REM स्लीप सबसे ज़्यादा अच्छी और गहरी स्लीप मानी गई है। जिन पेशेंट्स को स्लीप एपनिया होता है क्योंकि वो रात को बार बार जगते हैं, उनको REM स्लीप ठीक तरह से नहीं मिलती। क्योंकि उन्हें REM स्लीप नहीं मिलती, वो दिन भर परेशान रहते हैं, वो दिन भर सुस्त रहते हैं। इस कंडीशन को हम डे टाइम सोमनोलेंस कहते हैं। इसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ड्राइविंग के टाइम। जो लोगों को सीवियर स्लीप एपनिया होता है वो गाड़ी में बैठते थोड़ी भी अगर गाड़ी रुकती है तो वो सो जाते हैं, थोड़ा भी अगर उनका ध्यान बटा तो वो सो जाते हैं। ये खतरनाक है। दिन में सुस्त रहते हैं तो उनको काम करने में कोई दिलचस्पी नहीं है, कोई क्रिएटिव थॉट नहीं आता और काम करने में बड़ी प्रॉब्लम होती है उनको। क्योंकि वो रात को ठीक तरह से नहीं सोए होते, वो दिन भर सुस्त रहते हैं तो वो एक्सरसाइज भी नहीं कर पाते। क्योंकि वो फिजिकली एक्टिव नहीं है, उनका वजन और बढ़ जाता है। ज़्यादा देर तक स्लीप एपनिया से हमारे फेफड़े और दिल के ऊपर बुरा असर पड़ता है। लंग्स के ऊपर बुरा असर पड़ने से हमको कॉर्ड पल्मोनेल की बीमारी होती है और हार्ट और लंग्स की जुड़ी हुई बीमारी पल्मोनरी हाइपरटेंशन होती है, जिससे हमको और शरीर को काफ़ी नुकसान पहुंचता है। स्नोरिंग एक सोशल इशू है, एक न्यूसेंस है, लेकिन स्लीप एपनिया एक मेडिकल कंडीशन है। With over 1 lakh medical experts and the facility to teleconsult, experience clinic-like consultations on Practice.